इस बार हमारे पास बोलेरो है और बोलेरो में ऐसा प्रॉब्लम है कि इसका एससीआर का फॉल्ट आ गया है। जैसे कि देख पा रहे हैं आप, डेव का हीरो दिखा रहा है और 750 किलोमीटर की रेंज दिखा रहा है, उसके बाद नो स्टार्ट है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं, तो इसको हमने लगाया अपना स्कैनर और चेक किया, तो इसमें एससीआर के फॉल्ट दिखा रहे थे। ठीक है, आपको दिखाता हूँ मैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बोनेट के अंदर कि कैसे किस तरह से वहाँ यूरिया आपको दिखाई दे रहा होगा पाइप के पीछे साइड में। और यूरिया, ये पुराना वाला जो लीकेज है यूरिया, आप समझ में आ रहा है ऐसा। तो इसके जो फॉल कोड्स है वो फॉल कोड्स मैं आपको दिखा दूँ। इसमें जो दिखा रहा है एससीआर इंडस्ट्रूमेंट स्टार्ट इन्फो 1 का फॉल्ट है, एससीआर इंडस्ट्रूमेंट लेवल 2 का भी आ गया और एससीआर इंडस्ट्रूमेंट का भी मतलब किलोमीटर का चालू हो गया, इसमें किलोमीटर लिमिट का। तो देखिए फिर से एक बार दिखा दूँ आपको मैं कि इसमें चेक इंजन लाइट भी आ रहा है चालू गाड़ी में और साथ में ये रेंज दिखा रहा है। तो 750 किलोमीटर चलने के बाद में ये गाड़ी चालू नहीं होंगी। तो इसको हमने डायग्नोस किया और फिर एससीआर की रूटीन टेस्ट करी। तो उसमें देखे हमने ये पाइप को थोड़ा सा बाहर निकाल कर देखा, तो इसमें दिखाई दिया कि यहाँ से जो जॉइंट है, जॉइंट के पास से ये पाइप कटा हुआ है। जैसे आप देख पा रहे हैं, ये जॉइंट कटा है। हमने एससीआर रूटीन स्टार्ट कर दिया। देखेंगे आप कि इसमें से कुछ अभी यूरिया जो यहाँ से लीकेज आपको दिखाई देगा। आप देखेंगे तो देखिए किस तरह से ये यूरिया बाहर निकल रहा है और यह इसके वजह से ही यूरिया पूरी तरीके से इंजेक्टर तक नहीं जा पा रहा था और उसके वजह से वो फॉल कोट तैयार हो गया था। देखिए पूरी तरीके से कि यूरिया पूरी तरीके से बाहर निकल रहा है, जिसकी वजह से फॉल कोट तैयार हो चुका है। तो इसको अपने को अभी पाइप ही चेंज करना पड़ेगा और पाइप चेंज करने के बाद ही फिर इसका सॉल्यूशन मिलेगा अपने को, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी इससे। तो अच्छा खासा कटा है, अभी किस तरह से कटा है वो तो नहीं पता, लेकिन जॉइंट से कटने की वजह से अपने को पाइप चेंज किए बिना कोई दूसरा चारा नहीं है। तो देखिए हमने इसके लिए जेन्युइन पाइप लाया, महिंद्रा का जेन्युइन पाइप है यूरिया का पाइप। ये कुछ 2700 के आसपास मुझे पड़ा था। और ये जो आप देख पा रहे हैं पुरानी पाइपलाइन है जो कि हमने निकाल के रख दी है और नई पाइपलाइन में जोड़ दी है। तो ये जो है, ये जो अपन हाथ लगा के दिखा रहा हूँ मैं, ये न्यू पाइपलाइन है, ओरिजिनल जैसे पहले थी वैसे ही। तो इसको भी हम लगाते हैं और उसके बाद में फिर टेस्ट करते हैं। रूटीन टेस्ट करने के बाद देखते हैं। तो देखिए रूटीन टेस्ट का अपन स्टार्ट कर रहे हैं। इसके लिए जो कंडीशंस है वो कंडीशंस पूरी कंप्लीटेड है, ओके दिखा रहा है। अभी अपन इसमें फर्स्ट फिलिंग टेस्ट करते हैं। कभी कभार कैसा होता है, फर्स्ट फिलिंग टेस्ट करने के बाद ये सब फेल दिखाता है, उसको स्विच ऑन ऑफ करेंगे आप तो फिर से वो अच्छी से हो जाएगा। तो हमने फिर से स्विच ऑन ऑफ किया, फर्स्ट फिलिंग टेस्ट किया, उसके बाद में फिर पीपीटी टेस्ट शुरू करी। तो न्यू पाइप में पीपीटी टेस्ट अपन देखेंगे क्या आता है। तो देख पा रहे हैं अभी थोड़ी देर रुकना पड़ता है पीपीटी टेस्ट के बाद में, क्योंकि वो पूरा पाइप तक के भरना चाहिए। अब जैसे पाइप भर गया तो ये देख ही सकते हैं आपकी पूरे तरीके से आगे में आ रहा है यूरिया। तो जैसे कि हम पूरा रूटीन टेस्ट करने के बाद में फिर से टेस्ट ड्राइव पे आ चुकी है और देख सकते हैं आप कि वहाँ पे अभी भी दिखा रहा है, अभी तक गया नहीं है वो लाइट, 750 किलोमीटर गई नहीं है। और उसके बाद अभी देखेंगे आप कुछ दूर हम चलते हैं, 5 से 10 किलोमीटर का हमने पूरा टेस्ट ड्राइव किया। तो टेस्ट ड्राइव के बाद में आप देख सकते हैं कि पूरा जो भी लाइट्स वगैरह थे दिखाने वो पूरा चले गया है, देख सकते हैं आप, कुछ भी लिखे नहीं आ रहा है। तो उसका क्योंकि अभी यूरिया अच्छी तरह सप्लाई हो रहा है, इसके वजह से अभी वो पूरी तरीके से निकल गया है फॉल्ट। और यहाँ पे देख सकते हैं फॉल्ट कोड में सिर्फ यही फॉल्ट आ रहा है, वो भी हिस्ट्री में है, बाकी कुछ भी फॉल्ट नहीं है। और अभी हम गाड़ी रुका के चेक कर रहे हैं तो यहाँ कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है।